الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر ایک عبادت کی تنہا اور اکیلی مستحق ذات ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزر جانا ہماری کامیابی کی ضمانت ہے ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کارنامہ ہے اور ہماری اور آپ کی اس دنیا کے اندر سب سے بڑی کمائی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کا دین سکھلانے بتلانے کے لیے قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں تک اللہ تعالی کا دین اللہ کا پیغام اللہ تعالی کی ہدایات پہنچانے کے لیے بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی ہدایت کے مطابق حکم کے مطابق دین کی ہر چھوٹی بڑی بات کو تفصیل کے ساتھ ہمارے اور آپ کے سامنے رکھا تاکہ ہماری ساری زندگی صرف راستے کو پہچان کر اس پر چلنے کی محنت میں لگے ہم حیران نہ ہوں نئے نئے راستوں کے سلسلے میں پریشان نہ ہوں ایک طے شدہ راستہ ہمارے سامنے رکھا کہ ہم اسی راستے پہ چلتے ہوئے اپنی منزل کو آسانی کے ساتھ پا لیں حاضرین جمعہ ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم سبھی اس بات سے واقف ہیں
कि इस्लाम ने हम और आपको जिन बातों का हुक्म दिया है उनमें से एक अहम हुक्म ये भी है कि हम और आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें। नबी अलैहि सलातु वसलाम से मोहब्बत मेरे और आपके दीन और ईमान का हिस्सा है। ये हमारी नमाजें, ये हमारे और आपके रोज़े, ये हमारा और आपका हज, ये हमारी और आपकी ज़कात और सदक़ात और खैरात, ये हमारी और आपकी ज़िंदगी में हलाल और हराम के पैमाने, ये हमारी और आपकी ज़िंदगी में इबादात और मुआमलात के उसूल और आदाब, ये हमारी और आपकी ज़िंदगी के सुबह और शाम, इन सारी बातों का ताल्लुक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से है। आप ये बात याद रखें कि ये सारे काम हम और आप अल्लाह ताला की बंदगी के लिए करते हैं, अल्लाह की इबादत के लिए करते हैं। दूसरे अल्फाज में ये सब कुछ हम अल्लाह ही के लिए करते हैं, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इसी बात का हुक्म दिया है कि वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लद्दीन, कि इनको तो हुक्म ही इस बात का है कि दीन का फरमाबरदारी का जो भी सबूत दें उसमें अल्लाह के साथ मुखलिस हों, जो भी करें सिर्फ अल्लाह के लिए करें। लेकिन ये काम सिर्फ अल्लाह ताला के लिए है, ये अल्लाह ही की इबादत है, तो वहीं हम और आपको इस बात का हुक्म है कि हम और आप इस काम को नबी के तरीके ही पर करें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके ही पर करें। काम अल्लाह के लिए ना हो तो शिर्क करार पा के मर्दूद करार पाता है, और काम अल्लाह के लिए कर रहा हो लेकिन नबी के तरीके पर ना हो तो बिदात करार पा के मर्दूद करार पाता है। जिंदगी में हमारे और आपके दीन और ईमान की ये दो अहम बुनियादें हैं कि हम मुवाहिद हों तो दूसरे नंबर पर साथ ही हम मुत्तबे हों, नबी के नक्शे कदम पर चलने वाले हों। तो इसका दूसरा मतलब ये भी है कि सारी जिंदगी हम इन दो बातों से हमेशा हमेशा हर दम हर पल चौकन्ना रहें कि कहीं शिर्क आकर मेरी और आपकी तौहीद में खलल ना पैदा कर दे, कहीं बिदअत आकर नबी की इत्तिबा में कमजोरी ना पैदा कर दे, नबी से दूरी मेरी और आपकी जिंदगी में ना आने पाए। अगर ये फिक्र मेरी और आपकी जिंदगी में हो कि हम अल्लाह की इबादत करेंगे, सिर्फ अल्लाह की करेंगे, और वह इबादत सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम के तरीके पर करेंगे, तो फिर हमारी और आपकी जिंदगी में बिदअतों के लिए कोई गुंजाइश नहीं होगी, कोई मुकाम नहीं होगा, कोई जगह हमारी और आपकी जिंदगी में नहीं नजर आएगी। हाजीने गिरामी, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको नबी अलैहिस्सलाम की इत्तिबा करने का हुक्म दिया है, लेकिन आप कुरान और सुन्नत में पढ़कर देखें जिस कदर इत्तिबा का इताअत करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है उसी कदर ज्यादा किताब और सुन्नत में नबी अलैहि सलातु वस्सलाम से मोहब्बत करने का अल्लाह ताला ने हम और आपको हुक्म दिया। आज आप हजरात के सामने मैं चाहता हूं कि इसी बुनियादी मसले को हम और आप समझ लें कि ये मोहब्बत और इत्तिबा ये दोनों साथ साथ चलते हैं। ये नहीं हो सकता कि कोई आदमी कहे कि मैं नबी का मुत्तबे हूं लेकिन उसके दिल में नबी के लिए मोहब्बत ना हो ही नहीं सकता, और वहीं एक आदमी कहे मैं नबी से बड़ी बहुत मोहब्बत करता हूं उसकी जिंदगी में इत्तिबा ना होकर बिदाते हैं, यह भी नहीं हो सकता। यह मोहब्बत और इत्तिबा का मामला दोनों साथ साथ चलते हैं, एक का दूसरे से बड़ा गहरा रिश्ता है, बड़ा गहरा ताल्लुक है, और इसी मसले को आज लोगों को समझने समझाने की जरूरत है। इसलिए कि बहुत सारे लोग नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत तक आते हैं लेकिन मोहब्बत के बाद इत्तिबा तक आना नहीं चाहते। बहुत सारे लोग नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का दम भरते हैं लेकिन मोहब्बत का मतलब इत्तिबा है, हर किस्म की बिदअत से बचना चाहिए, यह नुक्ता उनकी समझ में शायद नहीं आ पा रहा है। हम और आप कुरान और सुन्नत अगर पढ़कर देखें तो कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका के अंदर बार बार प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने का हुक्म दिया है। आप देखें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबी की मोहब्बत को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत को दीनों ईमान की बुनियाद और दीनों ईमान का कमाल करार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुन अहब इलैह मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमाईन, कहा तुम्हें से कोई भी आदमी उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता, उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता
जब तक कि मैं उसके नजदीक उसके वालिदैन वालिद से यानी उसके वालिदैन से उसकी औलाद चाहे लड़के हो के लड़कियां पोते हो के पोतियां नवासे हो के नवासे उसकी अपनी औलाद वन नैसी अजमाइन मुख्तसर ये कि तमाम लोगों से ज्यादा महबूब ना बन जाऊं। हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अल्लाह के नबी आप गवाह रहिए कि मैं सारी दुनिया में सबसे ज्यादा आपसे मोहब्बत करता हूं सिवाय अपने नफ्स के। मेरी जान मुझे ज्यादा अजीज है, लेकिन मेरी जान के बाद अगर मैं सबसे ज्यादा किसी को अजीज रखता हूं अल्लाह के नबी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है, आप ही हैं, मैं आप ही से सबसे मोहब्बत करता हूं, सबसे ज्यादा मोहब्बत करता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उमर अभी तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं हुआ। हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब पता चला कि अल्लाह के नबी से सबसे ज्यादा मोहब्बत करनी चाहिए, उसके बगैर ईमान की तकमील नहीं होती, हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने नफ्स से मुराजा किया, अपने आप की इसलाह की, अपने आप को समझाया और अल्लाह के नबी के सामने कहा, अल्लाह के नबी अगर ये बात है तब फिर मैं अपनी जान से भी बढ़कर यानी सबसे बढ़कर आपसे मोहब्बत करता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल आन या उमर, अब जाकर तुम्हारा ईमान मुकम्मल हो रहा है, अब जाकर तुमने हकीकत में नबी की मोहब्बत के तकाजे को समझा है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। जीने गिरामी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस हम और आप को एक सबक यह सिखाती है कि ईमान का यह हिस्सा है, यह ईमान का कमाल है कि हम नबी अलैहिस्सलाम से सबसे बढ़कर मोहब्बत करें, और अगर हमने ऐसा किया तो इस दुनिया के अंदर ईमान का कमाल हमको नसीब होगा और आखिरत में इसका बदला क्या मिलेगा, आखिरत में इसका बदला क्या मिलेगा। एक सहाबी हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि एक सहाबी आए आकर अल्लाह के नबी से कहने लगे, अल्लाह के नबी मत अस्सा कियामत कब आएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा मद आदत लहा, ये जो कियामत के बारे में पूछ रहे हो तैयारी क्या करके रखी, तुमने आखिरत में जाने की तैयारी क्या की है। उन्होंने कहा अल्लाह के नबी, परेशान हो गए, उनको तवक्को नहीं थी, वो तो समझ रहे थे अल्लाह के नबी कोई वक्त बताएंगे, लेकिन थोड़ी देर तक सोचा, सोचकर फिर अल्लाह के नबी से कहा, अल्लाह के नबी अमल तो बहुत ज्यादा कुछ नहीं है लेकिन इतना है कि अल्लाह से और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूं, अल्लाह से और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूं, वरना अमाल का बहुत जखीरा नहीं है, जो वाजिबात हैं वो तो होगी लेकिन जो बहुत ज्यादा अमल करके आदमी तैयार बैठा रहता है कि मैं तैयार हूं कि अगर इंतकाल हो गया तो मेरी तैयारी मुकम्मल है, कहा ऐसा तो नहीं है लेकिन अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूं। हजरत अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं नबी अलैहिस्सलाम ने कहा अंत मा मन अहबबता, अगर यही बात है तो फिर तुम समझ लेना कि तुम उसी के साथ रहोगे जिससे तुमने मोहब्बत की है। हजरत अनस इब्न मालिक कहते हैं जब ये बात हमने सुनी कि मोहब्बत करने वाला अपने महबूब के साथ रहेगा, जो जिससे मोहब्बत करेगा वो उसके साथ रहेगा, तुमने नबी से मोहब्बत की है तुम नबी के साथ रहोगे, हजरत अनस कहते हैं हम सब खुश हो गए, इसलिए कि हम तो अल्लाह के नबी से मोहब्बत करते हैं। आज अल्लाह के नबी ये जमानत दे रहे हैं कि जो मोहब्बत करेगा वो नबी के साथ होगा। हाजीने गिरामी ये बात हम और आपके सामने इस मसले को वाजे करती है कि नबी से मोहब्बत का आखिरत में फायदा ये कि जन्नत में अल्लाह ताला नबी की सोहबत हम और आपको नसीब करेगा, नबी के साथ हम भी जन्नती बनेंगे, नबी के साथ जन्नत में हम भी जाएंगे, नबी अलैहिस्सलाम के बाद जाएंगे लेकिन साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहेंगे। ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे और आपके सामने रखी। हाज़िरीन गिरामी सिर्फ दो हदीसें मैंने आपके सामने जिक्र की, इन दो हदीसों से एक मोमिन की जिंदगी में नबी से मोहब्बत की अहमियत कितनी है इसका अंदाजा हम और आप लगा सकते हैं। लेकिन जो बात समझने की है वो ये कि क्या ये मोहब्बत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा से अलग कोई चीज है, इत्तिबा जो करने का हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है इससे इसका क्या ताल्लुक है। अगर हम इस मामले को समझना चाहते हैं तब फिर हम और आप इस मसले को देखें कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया सलासुन मन कुन्ना फी दाक हलावत अल ईमान, जिस आदमी के अंदर तीन बातें आ जाएं उसे ईमान की लज्जत मिल जाती है। तीन बातें अपनी जिंदगी में जो पैदा कर ले उसको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हलावत ईमान की, ईमान की चाशनी, ईमान की मिठास, ईमान की लज्जत और मजा उसे मिल जाएगा। तीन बातें अल्लाह के नबी ने बयान फरमाई।
पहली बात अल्लाह के नबी ने कही, अन यकून अल्लाहु व रसूलुहु अहब्ब इलैहि मिम्मा सिवाहुमा, कि अल्लाह तबारक व तआला और उसका रसूल बकिया तमाम चीजों से ज्यादा आदमी के नजदीक महबूब होने चाहिए। ईमान का कमाल, ईमान की मिठास, ईमान की ऊंचाई, ईमान का आला दर्जा अगर पाना चाहते हो तो पहला काम यह होना चाहिए कि अल्लाह और उसका रसूल सबसे ज्यादा महबूब और चहीता होना चाहिए। फिर अल्लाह के नबी ने कहा, वअन युहिब्बल मरअ ला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह, दूसरी बात यह है कि किसी भी आदमी से मोहब्बत करे तो अल्लाह ही की खातिर मोहब्बत करे। और तीसरी बात अल्लाह के नबी ने कही, वअन यकरह अन यऊद फिल कुफ्र कमा यकरह अन युक्दफ फिल नार, कि अल्लाह के से मोहब्बत करने के बाद, अल्लाह के बंदों से अल्लाह की खातिर मोहब्बत करने के बाद कुफ्र को उतना ही नापसंद करे, कुफ्र को उतना ही नापसंद करे जितना कि आग में फेंका जाना नापसंद करता है। उसको आग में फेंका जाए इस बात को जितना नापसंद करता है उसी कदर ज्यादा कुफ्र से उसे नफरत होनी चाहिए। हाजिन गिरामी, आज इस हदीस को अगर हम समझें, इस हदीस को समझकर सामने वाले अपने मुसलमान भाइयों को समझा सकें तो आज के दौर की एक बहुत बड़ी जरूरत है जो हम और आपको समझना चाहिए। देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली हदीस में कहा था, नबी से सबसे ज्यादा मोहब्बत से ईमान का कमाल मिलता है। उसी हदीस की तशरीह अल्लाह के नबी ने इस हदीस में की, कहा सबसे पहले तो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करनी चाहिए, लेकिन इस मोहब्बत को क्या सिर्फ मोहब्बत तक रहना चाहिए? कहा नहीं, इस मोहब्बत का लाजिमी नतीजा यह है कि जो अल्लाह के बंदे हैं उनसे भी मोहब्बत आपके अंदर पैदा होनी चाहिए। जो अल्लाह के बंदे हैं, जो मोहब्बत अल्लाह से करने वाले हैं, अगर आप अल्लाह से मोहब्बत करने वाले हैं तो अल्लाह से मोहब्बत करने वालों से आपको मोहब्बत होनी चाहिए। तो इसका मतलब यह हुआ कि यह अल्लाह से मोहब्बत, नबी से मोहब्बत, यह ऐसा कोई मामला नहीं कि उनसे मोहब्बत कर ली, यह मेरा उनका जाती मामला हो गया, बात खत्म हो गई। नहीं, वहां अगर मोहब्बत होगी तो वह मोहब्बत लोगों के साथ मुआमलात में जाहिर होगी। जो अल्लाह वाले होंगे, जो दीन वाले होंगे, जो सुन्नत वाले होंगे, जो तौहीद वाले होंगे, जो अमल वाले होंगे, जो इबादात वाले होंगे, जिनके मुआमलात अच्छे होंगे, ऐसे लोगों से अल्लाह की खातिर मोहब्बत करेंगे, किसी और मकसद से नहीं। अल्लाह की खातिर उनसे मोहब्बत आपको करनी पड़ेगी, तभी जाकर आपको ईमान का कमाल नसीब होगा। और तीसरी बात अल्लाह के नबी ने कही कि फिर उसी मोहब्बत का यह भी लाजिमी तकाजा है कि कुफर और कुफर की जो बातें, कुफर और कुफर की जो बातें, या दूसरे अल्फाज में कुफार या कुफार की जो आदतें हैं, उनसे आपको नफरत होनी चाहिए। इसका मतलब यह हुआ कि ईमान, इस्लाम की हर बात से आपको मोहब्बत होनी चाहिए। कुफर नापसंद होना चाहिए, ईमान आपके नजदीक महबूब होना चाहिए। कुफर के काम आपके नजदीक नापसंदीदा, ईमान की बातें आपके नजदीक महबूब होनी चाहिए। इसका सीधा सा मतलब यही है, आप ये बात समझ लें कि जिसे नबी की मोहब्बत कहते हैं वो इत्तिबा से अलग कोई चीज नहीं, नबी अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चलने से अलग कोई चीज नहीं, ये एक दूसरे से जुड़ी हुई चीजें हैं। मोहब्बत होगी, वो मोहब्बत लाजिमी तौर पर इत्तिबा तक लाएगी, और अगर इत्तिबा तक नहीं लाएगी तो वो मोहब्बत मोहब्बत नहीं होगी, यह सही किस्म की मोहब्बत नहीं होगी, वो शरई मोहब्बत नहीं होगी, वो दीनी मोहब्बत नहीं होगी, वो मनचाही मोहब्बत होगी, मनमानी मोहब्बत होगी। मोहब्बत का अपना कोई फलसफा होगा, मोहब्बत का अपना कोई, अपनी कोई तशरीह होगी, मोहब्बत का अपना कोई मफहूम होगा। इस्लामी शरीयत मुझको और आपको यह समझाती बतलाती है कि देखो, अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है तो फिर यह मोहब्बत तुम्हारी इत्तिबा में नजर आनी चाहिए। इस्लाम की नजर में मोहब्बत अलग, इत्तिबा अलग, ऐसा नहीं। जो मोहब्बत करने वाला होगा वो इत्तिबा करने वाला होगा, जिसकी जिंदगी में मोहब्बत होगी उसकी जिंदगी में इत्तिबा नजर आएगी। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इस एक ही हदीस के अंदर बड़े अच्छे अल्फाज में वाज़े फरमा दिया है। हाजीन गिरामी, आज जो बात मुझे आप हजरात के सामने रखनी है वो ये कि हम और आप इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में हमारे अपने दौर के अंदर लोग नए नए पैमाने रखते हैं। हर किसी का अपना एक उसूल है, हर किसी की अपनी कोई कसौटी है, हर किसी का अपना एक मेयार है, हर किसी का अपना एक अंदाज है। वो कहता है अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करेगा तो ये काम करेगा, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत होगी तो ऐसा करेगा, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत होगी तो फलां काम करेगा।
याद रखो एक बात, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में तीन लोग अल्लाह के नबी के घर आए। अल्लाह के नबी मौजूद थे, अल्लाह के नबी घर में मौजूद नहीं थे, उम्मतुल मोमिनीन मौजूद थी। तो अल्लाह के नबी की इबादत के बारे में पूछा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के बारे में सुनने के बाद उनको लगा कि अल्लाह के नबी नबी होकर इतनी इबादत करते हैं, आपके तो मुकामात बहुत ऊंचे हैं, आप इतनी सारी इबादत करते हैं, तो हम तो उम्मती हैं, हम तो इंसान हैं, आम मुसलमान हैं, हमें यह होना चाहिए कि नबी से बढ़कर हमें इबादत करनी चाहिए। अब तीनों ने अपना अपना फैसला लिया। एक ने कहा मैं रात में सोया नहीं करूंगा, रात भर इबादत ही करूंगा। दूसरे ने कहा मैं दिन में हमेशा रोजा रखूंगा, कभी मैं बगैर रोजे के दिन नहीं गुजारूंगा। और तीसरे आदमी ने कहा कि मैं तो जिंदगी में शादी ही नहीं करूंगा कि घर बार रहे, औलाद रहे, बीवी रहे, उनके अखराजात रहे, कमाना धमाना रहे, झमेला ही नहीं रहेगा, मैं बहुत अल्लाह ताला की इबादत में लगा रहूंगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बात कही, इसको समझने की जरूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा अमा इन्नी अख्शाकुम लिल्लाहि व अत्काकुम ला। लोगो सुनो, मैं तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला हूं और तुम में सबसे ज्यादा मुत्तकी इंसान हूं। और मेरा हाल यह है मैं रात में सोता भी हूं, जागता भी हूं, मैं रोजा रखता भी हूं, छोड़ता भी हूं, मैं शादी किया भी हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद कहा फमन रगिब अन सुन्नती फलैस मिन्नी, जो मेरे रास्ते से हटना चाहे हटे, वो मुझसे नहीं है या मेरे रास्ते पर नहीं है या मेरी उम्मतियों के तरीके पर नहीं है। यह बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही। इस हदीस को अगर हम और आप समझें तो इसका मतलब यह हुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम और आपको यह बात बताई कि देखो तुम्हें इबादत करना चाहते हो तो इबादत में तुम्हें कोई कंपैरिजन करके अपनी तरफ से मनचाहा तरीका नहीं तय करना है, अपनी पसंद से कोई चीज अपनाना या छोड़ना नहीं है, अपनी पसंद से किसी चीज को इख्तियार करने या छोड़ने का मेयार आप मुतय्यन नहीं कर सकते। आपको यह देखना होगा कि नबी ने क्या सिखलाया है, नबी का तरीका क्या है, उसी तरीके पे चलकर इबादत करोगे तभी तुम्हारी अपनी इबादत इबादत कहलाएगी। फमन रगिब अन सुन्नती, मेरे रास्ते से हटकर कुछ करना चाहोगे, फलैस मिन्नी, तो तुम मेरे रास्ते पर नहीं हो। यही बात आज लोगों को यूं समझाने की जरूरत है कि देखो नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की बात करते हो तो यह मोहब्बत कोई तुम्हारी दुनियावी मोहब्बत नहीं जो जुनून है, दीवानगी है। और आदमी दीवाना हो जाता है तो कुछ भी करता है, आदमी पागल हो जाए, जहनी तवाजुन खो बैठे, किसी की मोहब्बत में दीवाना हो जाए तो आदमी मनशाही हरकतें करता है, बसा औकात खुद का भी नुकसान कर लेता है और कई बार अपने महबूब का भी नुकसान कर बैठता है। ये दुनिया की मोहब्बतें हैं जो अधूरी हैं, जो नाकाम हैं, इस वजह से उसके अंदर ये जुनून की कैफियत है। ईमान वालों की नबी से जो मोहब्बत है वो जुनून नहीं, वो होशमंदी है। नबी अलैहिस्सलाम से जो अकीदत और मोहब्बत का रिश्ता है वो पूरी होशमंदी का रिश्ता है और पूरे होश में वो इस मसले को जानता है कि अब नबी से मोहब्बत करने का हुक्म अल्लाह ने दिया है तो तरीका भी अल्लाह ताला ने मोहब्बत का सिखलाया है, नबी से मोहब्बत का तरीका भी अल्लाह ताला ने सिखलाया है। अगर कोई आदमी अगर उसी तरीके पे चलकर नबी से मोहब्बत करता है तो वो मोहब्बत शरई मोहब्बत है, वो मोहब्बत दीनी मोहब्बत है, वो मोहब्बत वाकई नबी की मोहब्बत है, वो मोहब्बत वाकई इस्लामी तालीमात की रोशनी में मोहब्बत है। लेकिन अगर कोई आदमी मोहब्बत की बात दीन से ले ले, मोहब्बत करने का अंदाज अपनी तरफ से तय करे, मोहब्बत करने के अमाल अपनी तरफ से तय करे, मोहब्बत करने का तरीका अपनी तरफ से तय करे, तो मोहब्बत के लेबल की वजह से तरीका सही नहीं हो सकता, सिर्फ मोहब्बत के उनवान की वजह से तुम्हारा मेयार सही नहीं हो सकता। आज हमारा और आपका समाज जो है वो इसी बात को समझने से कासिर है कि सिर्फ मोहब्बत का एक लेबल लगा दिया और उसके बाद किसी मौलवी ने फतवा दिया, किसी आलिम ने फतवा दिया, किसी मसलक ने फतवा दिया, किसी इदारे ने फतवा दिया, तो लोगों ने ये मान लिया कि चूंकि मोहब्बत का लेबल लगा है सब चलता है। याद रखना इस्लामी शरीयत मुझको और आपको सिखलाती और बतलाती है कि याद रखो मोहब्बत करना भी अल्लाह का हुक्म है, मोहब्बत करना भी अल्लाह के नबी का हुक्म है, तो मोहब्बत करने का तरीका भी अल्लाह का सिखलाया हुआ है, मोहब्बत करने का तरीका भी नबी अलैहिस्सलाम का सिखलाया हुआ। इसलिए नबी से मोहब्बत करने के लिए जो भी काम तय करते हो, जो भी बात अपनी तरफ से तय करते हो,
वो परख लेना कि ये नबी अलैहिस्सलाम के तरीके के मुताबिक है कि नहीं। अगर नहीं है तो मोहब्बत के नाम के बावजूद वो मोहब्बत नहीं, मोहब्बत के उनवान के बावजूद वो मोहब्बत नहीं, मोहब्बत के लेबल के बावजूद भी वो मोहब्बत नहीं। और यही वो हकीकत है जिसे मैंने आपके सामने कहा कि बहुत सारे लोग मोहब्बत के मरहले तक तो आते हैं लेकिन मोहब्बत से इत्तिबा तक का सफर करने से रुक जाते हैं। वो मोहब्बत करते हैं, आप यकीन करें कि उनके दिल में एक तड़प है अल्लाह के नबी के लिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अकीदत का एक रिश्ता है, लेकिन वो ये समझने से कासिर हैं कि ये मोहब्बत दुनिया की मोहब्बत नहीं, ये ईमान है, ये इबादत है। नबी की मोहब्बत हमारा और आपका ईमान है। नबी की मोहब्बत यानी नबी से मोहब्बत करना हमारी और आपकी अल्लाह के लिए इबादत है। हम अल्लाह की रजा और खुशनूदी के लिए नबी से मोहब्बत करते हैं, तो अल्लाह की इबादत है नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करना। मेरा और आपका ईमान है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना। और सबसे बड़ी ये बात याद रखना, नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत बाअदब मोहब्बत है, नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत मोहतरम मोहब्बत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत आदमी पूरी होशमंदी के साथ मोहब्बत करता है। यह दुनिया की मोहब्बतों की तरह बेअदबी, बेतौकीरी या बद एहतरामी पर मबनी हो नहीं सकती। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहतराम का तकाजा है कि मोहब्बत के आदाब भी अल्लाह के नबी से सीख कर आपसे मोहब्बत करो। यह बहुत गलत होता है, ये बहुत गलत होता है कि लोग मोहब्बत रसूल का नाम ले लें या इश्क रसूल का नाम अपनी तरफ से दे दें और उसके बाद फिर समझते ये हैं कि चूंकि हम मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत करने वाला अपने महबूब के साथ तरह तरह के रोजाना नए नए तरीके अपनाता है, नए नए अंदाज में अपनी मोहब्बत का मुजाहरा करता है, लोग शायद ये समझते हैं कि नबी की मोहब्बत भी ऐसी ही है कि हमें हर दिन कुछ नया करके मोहब्बत का सबूत देना चाहिए। नहीं, ये नबी की मोहब्बत का अदब है कि हम उनसे मोहब्बत भी उनसे सीख कर करते। यह नबी की मोहब्बत का मुकाम है कि हम उनसे मोहब्बत भी उनके नक्शे कदम पर चल के करते हैं। यह नबी की मोहब्बत का दर्जा है, हम उनकी मोहब्बत भी उन्हीं की तालीमात की रोशनी में करते हैं। हम अपने तौर पे न मोहब्बत का मैयार तय करते हैं, न मोहब्बत के लिए अमाल तय करते हैं, न मोहब्बत के लिए अपनी तरफ से कोई तरीका तय करते हैं। हाजिर गिरामी, यह बुनियादी बात आज हम और आपको समझने और सामने वाले लोगों को समझाने की जरूरत है। मसला यह है कि मोहब्बत अल्लाह के नबी की, सारे मुसलमान, इसलिए कि जो आदमी नबी से मोहब्बत ना करे उसका ईमान ईमान ना रह जाए, सब मोहब्बत करते हैं। असल मसला यह है कि मोहब्बत का मतलब इत्तिबा है, मोहब्बत का मतलब आपके नक्शे कदम पर चलना है, और मोहब्बत का मतलब यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम जैसे किया, हत्ता कि खुद आपसे मोहब्बत का भी जो तरीका आपने सिखलाया उसी को अपनाया जाए, यही असल मोहब्बत है। यह बात लोगों को समझने समझाने की जरूरत है। देखो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने यह बात बड़े आसान अल्फाज में समझा दी। अल्लाह ने फरमाया, कुल, अल्लाह के नबी आप कह दीजिए, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हो तो क्या करना चाहिए? अल्लाह की मोहब्बत का सबूत अपने अपने तरीके पर दो। हर आदमी को अपने तरीके पर खुश करने की कोशिश करनी चाहिए अल्लाह ताला को। ये नहीं कहा अल्लाह ताला ने, ये नहीं सिखलाया अल्लाह तबारक व तआला ने कि अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो रोजाना उठकर एक नया तरीका अपना कर अल्लाह से मोहब्बत का सबूत दो। कहा नहीं, फत्तबिउनी, तुम मेरे इत्तिबा करो, मेरे नक्शे कदम पर चलो, मेरे रास्ते को अपनाओ, तभी जाकर तुम्हें वो मोहब्बत मिलेगी कि जिसके नतीजे में अल्लाह की मोहब्बत तुमको हासिल होगी। युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा। हाजिर गिरामी, बात को मैं ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता, लेकिन यह बुनियादी पैगाम आपको आज देना चाहता हूं कि याद रखें कि हमारी और आपकी जिंदगी में, हमारे और आपके समाज में एक नाजुक सी हकीकत है कि बहुत सारे लोग मोहब्बत तक का सफर करते हैं इसलिए कि दावा आसान है, लेकिन मोहब्बत का सबूत जो इत्तिबा है वो देना मुश्किल है, तो उसमें पीछे रह जाते हैं। याद रखो, इत्तिबा के मौजू पे जब बात कर रहे हैं, तीन बातें हमेशा याद रखनी चाहिए हमको। नबी की मोहब्बत तीन बातों में नजर आएगी, साफ तौर पर नजर आएगी। एक तो ये कि जिन बातों में नबी अलैहिस्सलाम की पैरवी करना वाजिब है, यानी इस्लामी शरीयत के तय करदा वाजिबात और फराइज हैं, मोहब्बत करने वाला उसमें कभी कोताही नहीं करता। जो वाजिबात हैं, जो फराइज हैं, नबी ने जिनको फर्ज करार दिया, नबी ने जिनको वाजिब करार दिया, नबी ने जिनको जरूरी करार दिया है,
मोहब्बत करने वाला कभी उसमें कमी नहीं करता, ये मेयार है, ये सबूत है। दावा तो सब करेंगे ना, मैं भी करता हूं, आप भी करते हैं, हर मुसलमान दावेदार है नबी की मोहब्बत का, और नबी की मोहब्बत की बुनियाद हर मुसलमान के दिल में है। लेकिन इस्लाम ये कहता है कि इस दावे का सबूत यह है कि सबसे पहले मरहले में जो वाजिबात हैं, उन वाजिबात में वो नबी का मुत्तबे होता है। मतलब यह है कि नबी अलैहिस्सलाम की तरफ से तय करदा वाजिबात और फराइज में कभी कोताही नहीं करता, और अगर कोताही करता है तो फिर वो दूसरों के बताने का मुंतजिर नहीं होता, वो अपने आप से कहता है कि अभी नबी की मोहब्बत का सफर बाकी है, अभी नबी से मोहब्बत का सफर बाकी है, अधूरा है, मुझे मुकम्मल करना है। किसी और के आकर बताने की जरूरत नहीं कि हम कितनी मोहब्बत करते हैं। अगर नबी से मोहब्बत करेगा, नबी के मुतय्यन करदा फराइज और वाजिबात का पूरी तरीके से पाबंद होगा। यह पहला दर्जा है। दूसरी चीज जो इत्तिबा के अंदर आती है वो याद रखना, नबी से मोहब्बत करेगा तो फिर वाजिबात पे बस नहीं करेगा। नबी अलैहिस्सलाम की अमल की हुई एक एक सुन्नत जो उम्मत के लिए सुन्नत है, नबी अलैहिस्सलाम का एक एक काम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मतियों के लिए बतौर हिदायत के किया है, हर वो काम जो नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत की रहनुमाई के लिए किया वो मुस्तहब होगा, उसे सुन्नत के दर्जे में कहेंगे कि नहीं करे तो गुनाह नहीं है, लेकिन मोहब्बत करने वाला उसमें भी पूरा का पूरा उतरने की कोशिश करेगा। वो फराइज के साथ सुन्नतों की पाबंदी करेगा, वो फराइज के साथ सुनन का एहतमाम करेगा, नमाज के फराइज, नमाज की सुन्नतें, रोजे, फर्ज रोजे, उनके अलावा मसनून सुन्नत के दर्जे के नफिल रोजे, उनका एहतमाम करेगा, जकात भी देगा, आम सदका तो खैरात भी खूब खूब देगा। यूं समझिए कि दीन के मामले में जितने अहकाम अल्लाह ने दिए हैं उनमें पूरा उतरने की कोशिश करेगा। कमी रह गई फिर किसी के आकर बताने की जरूरत नहीं कि तुम्हारी मोहब्बत पूरी है कि अधूरी। वो मुसलमान खुद जानता है कि अभी तो मेरी मोहब्बत का सफर बड़ा लंबा बाकी है, कि अल्लाह के नबी की हुई बहुत सारी सुन्नतें, बहुत सारे मुस्तहब काम बाकी हैं, मुझे उनको पूरा करना है। आदमी के अंदर यह कमी का एहसास रहेगा। बल्कि आपको बताऊं, बाज़ अहले इल्म ने यह बात भी लिखी है कि फराइज और सुन्नतों के बाद कुछ काम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर आदत के करते थे, अरब के रिवाज के मुताबिक करते थे, वो उम्मत के लिए सुन्नत या शरीयत का दर्जा नहीं रखते। बाज़ सहाबा जैसे हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अल्लाह के नबी से मोहब्बत का ऐसा सबूत देते थे कि फराइज की पूरी पाबंदी, सुन्नतों का पूरा एहतमाम, और उसके साथ साथ अल्लाह के नबी जैसी जिंदगी गुजारने की कोशिश करते, आपसे मुशाबहत इख्तियार करने की कोशिश करते। यह मोहब्बत का वो कमाल है कि आदमी फराइज को पूरा करने के बाद, मुस्तहबात की पाबंदी करने के बाद भी कोशिश यह करता है कि पूरी तरह अल्लाह के नबी के मुशाबे हो जाए। यह है इत्तिबा के कमाल का दर्जा। आपको यह बताना चाहूंगा कि जो काम अल्लाह के नबी ने बतौर आदत किए अगर वो आदमी ना करे तो कोई आजाब नहीं, कोई हिसाब नहीं, कोई सवाब में कमी नहीं है। लेकिन कोई कमाल के दर्जे में नबी से मोहब्बत करके अल्लाह के नबी जैसा बनने की, या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात जैसे अपने मामूलात बनाने की कोशिश अगर कोई करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके इस जज्बे पर सवाब देता है। वो काम इबादत नहीं बनता, लेकिन उसका वो जो जज्बा, उस जज्बे पर अल्लाह ताला उसे सवाब देता है। हाजीने गिरामी, ये इत्तिबा का दूसरा दर्जा है। और तीसरी बात जो हम और आपको याद रखनी चाहिए वो ये कि मुत्तबे जो होगा वो आदमी बिदातों से सख्त नफरत करने वाला होगा। हो ही नहीं सकता नबी से मोहब्बत करने वाला बिदात से ताल्लुक रखे, ये हो ही नहीं सकता। ये आग और पानी है, सुन्नत पानी है, बिदात आग है। बिदात आपको और आपके अमाल को जला देती है, सुन्नत अगर आएगी, नबी की मोहब्बत आएगी तो बिदात को जला देगी। इसका मतलब यह हुआ कि अगर कोई आदमी यह कहना चाहता है कि मैं नबी से मोहब्बत करता हूं, तुम्हारी जिंदगी बिदातों से पाक होनी चाहिए। क्यों? देखिए मामला बहुत साफ है। इतिबा का मतलब है नबी के तरीके पर चलना, बिदात का मतलब यह है कि दीन के नाम पर नबी ने जो रास्ता नहीं सिखाया, नबी की शरीयत में जिसकी असल नहीं है, जिसकी उसका सबूत नहीं, जिसकी बुनियाद नहीं, ऐसा कोई काम करना, दूसरे माने में नबी के अलावा किसी और के तय करदा रास्ते पे चलना, नबी के अलावा किसी और के तय करदा रास्ते पे चलना और उसे सवाब का काम समझना, यह बिदात करार पाती है। आप यह बात समझ लें, नबी से मोहब्बत करने वाला नबी ही के रास्ते को अपनाएगा, नबी के अलावा किसी और का रास्ता उसे पसंद नहीं आएगा।
और बिदअत को अपनाने का मतलब क्या हुआ? मतलब यह हुआ कि नबी के रास्ते पर उसने बस नहीं किया, उसने किसी और के रास्ते को भी अपनाया। नबी के रास्ते को इख्तियार करने के अलावा दूसरे लोगों के तय करदा रास्तों को भी उसने अपनाया। वो बात की बात है कि आदमी क्यों कर रहा है, क्या कर रहा है, अल्लाह ताला की नजर में जो बिदअत करार पाती है वो चाहे इंसानों को कितनी ही अच्छी लगे लेकिन वो अल्लाह ताला की नजर में नापसंदीदा ही रहती है। मुद्दबे होने का मतलब ये भी है कि बंदे को बिदअतों से पूरी तरीके से पाक होना चाहिए। अब अगर किसी की जिंदगी में बिदअत है तो इसका मतलब यह हुआ कि नबी से मोहब्बत उसकी पूरी नहीं है, नबी से मोहब्बत में खलल। इसलिए कि अगर उन्हीं से मोहब्बत की होती, उन्हीं के रास्ते पे चलता, अब बिदअतों पे चल रहा है, नए नए रास्तों पे चल रहा है, तो इसका मतलब यह हुआ कि वह नबी के रास्ते पे बस नहीं कर रहा है। और दूसरे अल्फाज में, नबी की जो मोहब्बत थी उस मोहब्बत में किसी और को शरीक कर रहा है। इसीलिए नबी का रास्ता भी चाहिए, साथ में बाद वाले बहुत सारे लोगों के रास्ते भी उसे चाहिए। हाजी निगरामी, ये जो बुनियादी मसला है कि मुहिब रसूल बिदअत ही नहीं हो सकता, यानी मोहब्बत का दावेदार अगर होगा उसे बिदअतों से दूर होना पड़ेगा। और अगर कोई आदमी मोहब्बत का नाम ले फिर भी बिदअतें करे तो इसका मतलब यह हुआ कि मोहब्बत का दावा उसका कमजोर है या बेबुनियाद है। हाजिन गिरामी, ये कुछ बातें थी जो मुझे आज आप हजरात के सामने दोहरानी थी कि हम और आप इस हकीकत को याद रखें कि नबी अलैहिस्सलाम से जो मोहब्बत की जाती है वो इत्तिबा के रास्ते पर होती है, नबी अलैहिस्सलाम से जो मोहब्बत की जाती है वो नबी अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चल कर की जाती है, और नबी अलैहिस्सलाम ने जो रास्ता सिखलाया उसी रास्ते पर चल कर की जाती है। अपनी तरफ से कोई आदमी मोहब्बत का मेयार तय करे, वो अपनी तरफ से तय करना खुद बतलाता है कि नबी की मोहब्बत पूरी नहीं, अगर पूरी होती नबी के अलावा किसी और की तरफ नहीं देखता, हत्ता कि अपने नफ्स खुद अपने ख्याल की तरफ भी नहीं देखता। अगर अल्लाह के नबी के अलावा किसी और की तरफ देखता है, किसी और के रास्ते को अपनाता है, तो इसका मतलब यह हुआ कि मोहब्बत उसकी अधूरी है, मोहब्बत उसकी नामुकम्मल है। अब यह नामुकम्मल किस दर्जे में है? हो सकता है कभी ईमान का ही खातिमा कर दे, कभी पूरी तरीके से ईमान का खातिमा कर दे, या हो सकता है कभी ईमान में, ईमान वाजिब जिसे कहते हैं, कि ऐसी कमी लाए ईमान में जिसकी वजह से आदमी को जहन्नम में जलना पड़े। और कभी यह कमी उस दर्जे में भी हो सकती है मोहब्बत की कि आदमी जहन्नम में से तो बचा लिया जाए लेकिन जन्नत के आला दर्जे पाने से महरूम कर दिया जाए। इसलिए जिस दर्जे की मोहब्बत हम दावा करते हैं उसी दर्जे का अमल हमारी जिंदगी में होनी चाहिए, उसी दर्जे की इत्तिबा मेरी और आपकी जिंदगी में होनी चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम सामईन को इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम और आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करने वाले हो जाएं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का सबूत उनकी इत्तिबा करके देने वाले बन जाएं। अल्लाह ताला मोहब्बत और इत्तिबा के ताल्लुक को समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम और आपको अपनी दुनिया के अंदर नबी अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर और अल्लाह ताला की बंदगी के जज्बे में अमल करते हुए चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।